हेलो दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने कामों में व्यस्त होंगे। आप देखना शुरू कर चुके हैं गिनी फॉल। गिनी फॉल वीडियो ये हैं गिनी फॉल। बहुत ही प्यारे लग रहे हैं और साथ में इनके घूम रही हैं हेन। हेन और गिनी फॉल साथ में रहते हैं दोस्तों। ये देखो, ये बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। ये हैं गिनी फॉल। ये देखो, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं गिनी फॉल। प्लीज़ दोस्तों कमेंट करके बताइएगा। आपको ये वीडियो को स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। गिनी फॉल वीडियो, हेलमेट वाला पक्षी, हेलमेट वाली चिड़िया, पानी में तैरते हुए राजहंस दोस्तों। ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं पानी में तैरते हुए। प्लीज़ दोस्तों कमेंट करके बताइएगा आपको ये गिनी फॉल बर्ड कैसी लगी। गिनी फॉल बर्ड बहुत ही प्यारी लग रही है, बहुत ही खूबसूरत। ये है चिड़ियों की छोटी छोटी हरकतें दोस्तों। हमको जहाँ भी दिखता है दोस्तों, जहाँ भी अच्छा लगता है दोस्तों, हम आपको तरह तरह की वीडियो दिखाते रहते हैं। प्लीज़ दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिएगा आपको ये गिनी फॉल वीडियो कैसी लगी। ओके दोस्तों, आपका दिल से धन्यवाद। आपने इतना कीमती समय निकालकर हमारे इस गिनी फॉल चकोर चकोर, अरे दोस्तों देखो कैसे खड़े हैं दोस्तों। देखो तीनों आपस में, तीनों की मुंडी एक साथ है दोस्तों। क्या कितना खूबसूरत दृश्य है दोस्तों। देखो आपको बहुत ही प्यारा लग रहा है। इनका फेस देखो दोस्तों, इनका फेस की खूबसूरती कितनी है। देखो आराम करते हुए हेलमेट वाले पक्षी आपको कैसे लगे, प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आपस में देखो दोस्तों, एक दूसरे का कितना हेल्प करते हैं। देखो दो दो बैठे हैं और एक दूसरे को, एक दूसरे का वो निकाल रहे हैं, क्या कहते हैं, कोई कीड़ा है, कोई जुआ है। जैसे हम एक दूसरे को हेल्प करते हैं, वैसे ये एक दूसरे का हेल्प करते हैं। प्लीज़ दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिएगा आपको ये गिनी फॉल वीडियो कैसी लगी। छोटी छोटी इनकी हरकतें देखो दोस्तों। और वे देखो एक छोटी सी क्यूट सी हेन वहाँ पे भी है दोस्तों। देखो इनके साथ हेन और ये गिनी फॉल एक साथ रहते हैं दोस्तों। ये कितने प्यारे लग रहे हैं ना। इनके देखो अपने बाल को कैसे, जैसे हर एक पक्षी अपने बाल को सही करता रहता है, पंख को, कि उनके पंख में कोई खूबसूरती उनकी ख़त्म ना हो। देखो इनको जो बाकी हुआ, पहले तो थोड़े समय ये खाना खाते हैं, उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा समय ये अपने पंख को सही करते रहते हैं। बहुत ही अच्छा लगा दोस्तों हमें ये प्रकृति की रचना, प्राकृतिक दृश्य। ये गिनी फॉल हेलमेट वाला पक्षी, इनके सर पर दोस्तों जो ये हेलमेट है ना दोस्तों, इसकी वजह से इनके सर पे एक बड़ा सा एक चमड़ा होता है, उसकी वजह से बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, बहुत ही प्यारे। इनका चेहरा ध्यान से देखोगे दोस्तों तो ऐसा लगेगा इनके चेहरे को कोई सजाया संवारा है। कुदरत ने देखो इस पृथ्वी पर क्या क्या बनाते रहते हैं दोस्तों, क्या क्या बनाया है इस पृथ्वी पर। थैंक यू दोस्तों, आपने इतना कीमती समय निकालकर हमारे इस वीडियो को देखा। देखो दोस्तों कितने प्यारे लग रहे हैं, इनकी छोटी छोटी हरकतें कितनी अच्छी लग रही हैं। आप प्लीज़ देखकर बताइएगा। देखो कितने प्यारे लग रहे हैं, कितना खूबसूरत खूबसूरत दृश्य है दोस्तों। यह प्रकृति की रचना। ये ये गिनी फॉल अपने बालों को, पंख को
अपने चोंच से सही करते हुए। और इनकी खूबसूरत चेहरे की बनावट देखो दोस्तों। हमें इनकी छोटी छोटी हरकतें आपको दिखाने में बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। देखो ये देखो ये कैसे, जैसे लोग पीटी करते हैं, योगा करते हैं, ऐसे ये भी कुछ ना कुछ अपने पंखों को करते रहते हैं। ये इनकी छोटी छोटी हरकतें प्लीज़ दोस्तों देखने को बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही प्यारा। ये है मनमोहक दृश्य, कुदरत की रचना। कुदरत ने इस पृथ्वी पर तरह तरह के जानवर बनाए हैं दोस्तों। वीडियो के जरिए यूट्यूब एक ऐसा माध्यम है जिनके जरिए हम अपनी मन की बात, अपनी जो सोच है दोस्तों, दूसरे को दिखा सकते हैं। और दोस्तों हमारे इस वीडियो से आप जुड़े रहिएगा, आपको तरह तरह की चिड़िया, तरह तरह के फूल, तरह तरह के जानवर और तरह तरह के पेड़ देखने को मिलेंगे। और आप घर में बैठकर आप हमारे इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ देखने को मिलेगा। थैंक यू दोस्तों, आपका दिल से धन्यवाद। आप दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको ये हेलमेट वाला पक्षी आपको कैसा लगा प्लीज़ दोस्तों। और बहुत ही प्यारा, ये देखो दोस्तों, अब ये धीरे धीरे जा रहे हैं ये। और दोस्तों ये मेन बात ये है दोस्तों, ये उड़ते भी हैं, उड़कर पेड़ पर चल इनको कोई जानवर पकड़ नहीं सकता दोस्तों। ये उड़ जाते हैं, और जैसे चिड़िया उड़ती है ऐसे ये उड़ जाते हैं दोस्तों। बहुत ही प्यारे लग रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत। इनकी छोटी छोटी हरकतें दोस्तों प्लीज़ देखकर बताइएगा आपको इनकी छोटी छोटी हरकतें आपको कैसी लगी। ये देखो दोस्तों, ये देखो पेड़ पर कैसे बैठे हैं, देखो दोस्तों कितना प्यारा लग रहा है, कितना प्यारा, कितना सुंदर दृश्य है, कितना। देखो ये टर्की की पेड़ पर बैठी हुई मनमोहक दृश्य, देखो कितने खूबसूरत, चार के चारों बैठे हैं। देखो दोस्तों, देखो कितने प्यारे लग रहे हैं ना। साथ में एक वो भी है हेन। आशा करता हूँ दोस्तों आपको बहुत अच्छी लगी होगी ये चकोर की लाइफ, हेलमेट वाला पक्षी। इनका चेहरा देखकर आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा, बहुत ही मनमोहक चेहरा है दोस्तों। इनके चेहरे की खूबसूरती दोस्तों बहुत ही अच्छी है। हमको इनको चेहरे की खूबसूरती देखकर बहुत अच्छा लगता है दोस्तों, इसीलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि दोस्तों ये पक्षी आप पाल सकते हैं घर में, नज़दीक कहीं फार्म हाउस से आप मंगवा सकते हैं दोस्तों। ओके दोस्तों, दिल से धन्यवाद आपका। आप जहाँ भी रहें खुश रहें, सदा मुस्कुराते रहें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें, और हमारी वीडियो को देखते रहें, और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, और बेल आइकन दबा दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं किसी और नेचुरल वीडियो में। बाय बाय दोस्तों।